क्षमा प्रार्थना मांगेंगे तो क्षमा मांगेगा बाबा से। मैं सभी भक्तों से अनुरोध करूंगा सब लोग बैठ जाएं। बैठ उसको बोलो। अच्छा आएगा उसको हाथ में जोड़ ले। हमारे उतारे की कार्रवाई पूरी हो चुकी है। करना है समय लगने के बाद सभी भक्तगण नीचे बैठ जाए। सभी भक्तगण नीचे बैठे। हमारा चल रहा है। सभी गिर जाएगा उधर गिर जाएगा। यहाँ पे तो ये गिराएगा। ओम क्षेत्राधीशाय नमः। उजाला के वेदियों पर आ रहा है। जितने भी भक्तगण हैं लगे हुए हैं सभी बैठ जाए। उजाले को हाथ न जोड़े। कृपया अपने स्थान पर चले जाए। अपने अपने स्थान पर बैठ जाए। नहीं वो कोई आरोप नहीं दिया होगा नहीं नमस्कार भैया। एक को आप दे दीजिए। जैन साहब हैं हमारे जैन साहब आवाज लगा रहे थे क्या? वहाँ पे पैसे वगैरह देने गया। ऐसा व्यवस्था बनाए रखें। सभी लोग शांति का दान दें। सबको दर्शन होंगे। लाइन बड़ी तेजी से चल रही है। उनकी तरफ से कोई ना गुजरिए।
खाएं। भोजन करने के पश्चात अपनी पसंद को खाएं। भोजन करने के पश्चात राजकुमार सिंह इससे बने हुए नियत काम पर भी रखें। भारद्वाज जी और सतीश सर, चिरंजीवी जी दक्षिणा आरती सर के पास पहुंचा दें प्लीज। सभी भक्तों को भैरव जयंती की हार्दिक शुभकामनाएं। सुनील भाई साहब, आप मेरे पास आइए। लहरानाल भैया और बाकी सब आवाज सुनना, जल्दी से बाल्टी में लेके आते रहे। एक एक संगत का पंगत बैठाना शुरू कर दीजिए। आप भाई साहब आप सब कुछ आप लोग बच्चों आए बेटा, आप आ जाओ जरा, शाबाश आ जाओ बेटा। गोलू बेटा मेरी आवाज सुन रहे तो मेरे पास आओ बेटा। संदीप बेटा एक बाल्टी उठा के लाओ, हाथ खोल के अपने। एक और बाल्टी में डाल के देते रहे मेरे पास। बाल्टी में डालो, बाल्टी में डालो। कहाँ से लाओगे? इधर बैठ जाओ। खाना चाहते हो खाए लंगर ग्रहण कर सकते सबसे ज्यादा भैरव जयंती के शुभ अवसर पर आए हुए सभी भक्तजनों का हार्दिक स्वागत। इस साल भी बाबा के जन्मदिन पर नारायण भाई मटर पनीर भंडारा आरंभ हो चुका है। पूरी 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 ये पंक्ति गलत लगी। भंडारा प्रसाद ग्रहण करके जाए, विनम्रता से भोजन कराएं। छोटे बच्चों को पूछ के दें। छोटे बच्चों को अधिक मात्रा में भोजन ना दें, उनसे पूछें पहले। सभी भैरव सेवकों से प्रार्थना, छोटे बच्चों को पूरी धन्यवाद पत्तल की व्यवस्था करें। भैरव सेवक पत्तल पहुंचाएं।
आधे घंटे के अंदर, आधे घंटे में पत्थर लाइन है। बच्चों को, छोटे बच्चों को अधिक मात्रा में न दें। अरे इसमें ढक्कन रखो बच्चा, दुख गया जग भी गया, जग लेकर आप आई रह जाइए, बैठिए आप मामा जी। हाँ चाहिए, हाँ बच्चे बात है पूरी जग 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 किसके पास है? भैरव सेवक इस बात का विशेष ध्यान रखें। जन्मदिन था, उस काम पे जाना लाइक था, पर वो रात की जगह सुबह का था। इस चक्कर में तुम्हारा काम नहीं लगा, अब जाके लगाऊंगा भाई। रात तक मिलेगी आपको, शाम को 6-7 बजे तक मिल जाएगी। हाँ भाई 2 घंटा 18 मिनट की कैसेट है। नहीं भाई देखो, मैं बता रहा हूँ आपको, जकी भाई ने मुझे एक साइड बोल रखा है कि 10 मिनट से ज्यादा होने के बाद ना डीवीसी के 3 डीवीसी, देखो 1 बार हो जाता है, 2 बार हो जाता है, 3 बार, बर्दाश्त से बार हो जाता है भाई। क्या रहता है मुझसे, ठीक है? कृपया इस बात का ध्यान रखें। ठीक है भाई, जिनको ठीक है, जिनकी जो लाइन नियत है, ठीक है भाई, जिनकी जो लाइन नियत है वो उसी लाइन पर सेवा करें। जिनकी जो लाइन नियत है वो उसी लाइन पर सेवा करें। भैरव सेवक कृतज्ञता से कार्य करें। भैरव सेवक कृतज्ञता से कार्य करें। सभी भैरव सेवक व्यवस्था बनाए। सभी भक्तों से मेरा अनुरोध, भोजन करने के पश्चात अपनी पत्तलों को स्वयं उठाएं और उनके लिए बने हुए नियत स्थान पर ही रखें। सभी भैरव भक्तों से मेरा अनुरोध कि भोजन करने के पश्चात अपनी पत्तलों को स्वयं उठाएं और उनको सबसे लास्ट वाली लाइन में जो पूरी वितरित कर रहे हैं वो सिर्फ संगत के उठने के बाद ही बाकी लोग अंदर आए, ऐसे अंदर ना आए। सभी सेवकों से मेरा अनुरोध, कृपया तो को बाहर ही रोकें। अभी कोई भी भक्त भोजन करने के लिए अंदर ना आए।
भक्तों से मेरा अनुरोध, जो प्रतीक्षा में है, जो भक्त प्रतीक्षा में है, कृपया संयम बनाए रखें और लाइन बना लें। यदि लाइन बन जाएगी तो सभी को सुविधा रहेगी। सभी भैरव भक्तों से जो प्रतीक्षा के लिए व्यवस्था भोजन की हो जाएगी, कृपया रस्सी न काटें, रस्सियों को न कूदें। यहाँ पर प्राथमिक चिकित्सा की कोई व्यवस्था नहीं है। सभी भैरव सेवक कृपया शीघ्रता पूर्वक कार्य करें। प्रेम, श्रद्धा, विनम्रता और शीघ्रता। भैरव सेवक कृपया ध्यान रखें कि लाइनों की व्यवस्था में कोई कमी ना रहे। सब जिनकी ड्यूटी लाइन बनवाने में है, वो कृपया लाइनों को बनवाने में अपना सहयोग दें। बाबा के भंडारे में पूरी व्यवस्था कभी भी नहीं हुई आज तक। थोड़ा सा संयम, सभी भक्तों से मेरा अनुरोध, थोड़ा सा संयम रखें। जो भैरव भक्त भोजन ग्रहण कर रहे हैं, वो कृपया स्वच्छता और सफाई का विशेष ध्यान रखें। नियत स्थान पर अपने बने हुए नियत स्थान पर भी डालें। कृपया लाइन का प्रबंध ठीक रहे। भैरव सेवकों से मेरा अनुरोध, सभी भैरव सेवक प्रेम पूर्वक व्यवस्था बनाने में सहयोग दें। सभी भक्त संयम का परिचय दें। जो भक्त प्रसाद ग्रहण ना करें। सभी भैरव सेवक प्रेम पूर्वक सभी भक्तों बच्चे देना कुछ नहीं है। वो गिलासों और प्लास्टिक के गिलासों पर इधर उधर ना पहुंचे। वहाँ पर छोटे डस्टबिन बने हुए हैं, छोटे डस्टबिन बने हुए हैं, इन्हीं डस्टबिन में उनको डालें। इधर उधर ना जनवरी 11-12 जनवरी के बाद विचार है। जहाँ भी मंदिर के गेट के पास जहाँ संस्कार करना है, वहाँ पहुँचे मिश्रा जी कुमार विश्राम का इंतजार कर रहे हैं। कुमार शुक्ला जी जहाँ भी हो, पीछे ना गए। अरे भैया नहीं हो पाएगी, नहीं हो
ठीक है बच्चा नहीं मिलने लगा के हलवा, अरे हलवा बोल दिया जरा इधर। बल्ले वाला कौन है? बल्ले वाला तो कुड़िया वीडियो बना हाँ वो उससे ले लेंगे। ये तो इधर आ जा। मटर पनीर देंगे हो गया मेरा हलवा हलवा बिल्कुल भी हलवा हलवा डे प्लीज साइड्स थैंक यू